નમસ્કાર હું એમબી રામાણી ગુજરાત કૃષિ મોલ રાજકોટ આજે અમે એક એવી ટેકનોલોજી સાથે કામ કરવાના છીએ મગફળીનું જે બહુ મોટું સૌરાષ્ટ્રની અંદર જે વાત વાવેતર વધ્યું છે એમાં કઈ રીતે વધુમાં વધુ પ્રોડક્શન આવે કઈ રીતે વધુ મગફળી થાય અને ખેડૂત કઈ રીતે ચાલીસ પ્લસ ઉત્પાદન લે એક વિગે તો આના માટે અમે નાગાર્જુના ફર્તિજ ઇન્ડિયા કંપનીમાંથી અમારે ચાર્જિસ એમ આવ્યા છે ખૂબ સારી માહિતી આપવાના છે ખૂબ બહોળું જ્ઞાન ધરાવે છે હમેશા પ્રોડક્શન કોઈ ભી બોલ ની અંદર લેવું હોય તો એના માટે સૌથી વધારે ખોરાકની જરૂર પડે સૌથી વધારે ન્યુટ્રિઅન્ટ્સની જરૂર પડે તો આ ન્યુટ્રિઅન્ટ્સ વિશે સૌથી સારી માહિતી અને સૌથી બોહણું જ્ઞાન ધરાવેવા અમારે त्यागी સાહેબ ફર્ટિજ ઇન્ડિયા માંથી આવ્યા છે તો આપણે સાહેબનો જરા પરિચય લઈએ સાહેબ તમારો પરિચય આપો નમસ્કાર મનસુખભાઈ હા નમસ્કાર મેરા નામ રાહુલ त्याગી મે ફર્ટિજ ઇન્ડિયા પ્રાઇવેટ લિમિટેડ કંપનીની તરફ સે આપકા ખૂબ ખૂબ સ્વાગત અભિનંદન કરતા હું और नागार्जुना ग्रुप और फ्रेडरिज इंडिया में मुझे पिछले 12 साल से मैं काम कर रहा हूँ यू डिवीजन में तो आज जो आप अभी बात कर रहे थे कि भाई सौराष्ट्र रीज़न में बहुत ज़्यादा मूँगफली का बाबेतर है बड़े स्तर इस पर इसका बाबेतर हुआ है लेकिन जिस हिसाब से प्रोडक्शन आना चाहिए उस हिसाब से प्रोडक्शन की आप बात कर रहे थे कि नहीं मिल रहा है किसान को और किसान की उम्मीद ऐसी है कि भाई चालीस पिस्तालीस चालीस पिस्तालीस के एवरेज उत्पादन पहुंचे तो मनसुख भाई उसके लिए सबसे पहले किसान को क्या करना होता है एक अगर आपको उत्पादन लेना है ना हाँ। तो उत्पादन के लिए सबसे पहले आपको न्यूट्रंस मैनेजमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है इसमें अगर आप न्यूट्रंस मैनेजमेंट नहीं कर रहे हो फर्टिलाइजर मैनेजमेंट आपका नहीं है तो आप कितना भी दवा फंगीसाइड कितने भी आप स्प्रे करते रहे ना वो पॉसिबल नहीं है तो आज हम आपको जो बताने वाले हैं वो यही कि आप जो उत्पादन की बात कर रहे हो प्रोडक्शन की बात कर रहे हो वो सिर्फ पॉसिबल है तो फर्टिलाइजर मैनेजमेंट और न्यूट्रंस मैनेजमेंट से पॉसिबल है तो उसके लिए जैसे अभी आपके यहां पे मैं पिछले कई दिनों से देख रहा हूं कि आपके यहां एक ए, जो मूँगफली का बाबेतर हम जो कर रहे हैं उसमें पाया खातर में आपको नागार्जुना कंपनी का फर्टिज इंडिया का आपने ट्रक शो काफी हद तक डलवाया है जो आपके यहाँ से फार्मर परचेस कर रहे हैं और दूसरी जगह से भी ये आपके यहाँ की इंक्वायरी जा रही है कि भाई ऐसा क्या है ट्रैक के अंदर तो हम सबसे पहले आपको बता देते हैं कि ये ट्रैक के अंदर माइक्रो न्यूट्रेंट है जो कि एक मूंगफली की फसल हो या कोई भी फसल हो जिसे अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए सोलह पोषक तत्वों की जो जरूरत होती है तो उसमें कंप्लीट पैकेज है पोषक तत्वों का तो लगभग ये सभी खेड़कों ने आपके यहाँ पे यूज किया है पाया खातर में लेकिन दूसरी हम बात आपको क्या बता रहे हैं पाया खातर में लोग काफी मेहनत करते हैं और फर्टिलाइजर भी काफी मात्रा में डालते हैं लेकिन उसके बाद जो है वो बैलेंस न्यूट्रेशन बिल्कुल जीरो कर देते हैं बैलेंस न्यूट्रेशन कैसे रखना को लोग भूल जाते हैं तो सबसे पहले अभी जैसे हम मूंगफली की बात करें ना भाई तो मूंगफली के लिए हमारा एक प्रोडक्ट आता है जेडोल जेटोल जेटोल सिलेगा ये क्या है क्रॉप स्पेसिफिक और स्टेज स्पेसिफिक प्रोडक्ट है मतलब एक विशेष क्रॉप के लिए विशेष स्टेज के लिए विशेष स्टेज क्या हो गई कि इसकी जो मूंगफली की जो स्टेज अवस्था है वो शुरुआती अवस्था में ये काम करेगा जब छोड़ का और मूल का विकास होता है मतलब जड़ों का विकास और प्लांट का जब विकास होता है तो उस टाइम पे मूंगफली की फसल में आप मूंगफली सोयाबीन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो जो इसका डोज है जैसे यहाँ पर को कोई ड्रिप में नहीं लगाता है तो इसका जो फॉलियर सिगमेंट में मेजर इसका उपयोग कर सकते हैं फॉलियर में इसको 100 ग्राम पर पंप के हिसाब से तो ये 100 ग्राम जब पर पंप के हिसाब से इसको डालेंगे ना तो क्या होगा हमारा जो प्राइमरी न्यूट्रंट होता है ना प्राइमरी फर्टिलाइजर एम पी के ये एम पी के इस तरह से डिजाइन किया हुआ है कि भाई मूंगफली में एन कितना होना चाहिए पी कितना होना चाहिए और के कितना होना चाहिए मतलब नाइट्रोजन फास्फोरस पोटास की कितनी मात्रा होना चाहिए तो ये मूंगफली के लिए बनाया गया है इसके साथ में आप ये तीन तत्व तो, तो आपने कवर कर लिए लेकिन उसके बाद पोषक तत्वों की जरूरत होती है किसकी पोषक तत्वों के लिए तो पोषक तत्वों के लिए कंपनी का एक पेटेंटेड मिक्स माइक्रोन्यूटेंट है जो कि गुजरात ग्रेड का एक अपग्रेड वर्जन है गुजरात ग्रेड का अपग्रेड वर्जन है और ये पेटेंट इसलिए है कि ये जो इसके अंदर नौ माइक्रोन्यूट्रेंट आते हैं ना वो किसी अदर कंपनी के ये मिक्स माइक्रोन्यूट्रेंट नहीं आते हैं इसमें विशेषता क्या है कि कैल्शियम मैग्नीशियम सल्फर जो कि गुजरात ग्रेड अदर कंपनियों का आता है उसमें ये सेकेंडरी माइक्रोन्यूट्रेंट नहीं मिलते हैं तीसरा इसमें क्या बेनिफिट है कि मोलोविडियम मोलोविडियम का इसमें भाग होने के वजह से इस

नहीं हो जाती है तब तक आप इसको कंटिन्यू चला सकते हैं उसके बाद अदर जैसे सुइया बनने का टाइम आता है तो अदर प्रोडक्ट को हम ऐड करेंगे और अगले वीडियो में वो हम आपको बताएंगे कि भाई सुइया बनाते समय क्या करना है प्रोडक्शन फिर और कैसे लेना है 45 दिन तक आपको ये याद रखना है कि जेटॉल दस बाईस सोलह और रिकोलेट पल्स ये यूज करना है तो नमस्कार छेड़ मित्रों छागे जय माइटी आई ખૂબ સારી માહિતી આપી પ્રોડક્શન લેવા માટે ન્યૂટ્રન્સની ખાસ જરૂર હોય છે તો શરૂઆતની અવસ્થામાં જ્યારે ફૂલની અવસ્થા હોય હુયાની અવસ્થા હોય અને મગફળીના વિકાસની અવસ્થા હોય આ ટાઈમે જો આ ઇકોલ લેડ અને આ જેટોલ ગામનું જે છંટકાવ કરવામાં આવે તો એટલું જોરદાર રિઝલ્ટ મળે કે તમે ન પૂછો વાત જે પ્રોડક્શનની વાત આવે જ્યારે વધુ મણિકા બનાવવાની જગ્યાએ વાત આવે ગામ જેવા પર આ ચાલીસ પ્લસ પચાસ પણ મગફળી જે બધા બનાવે છે અને એટલું બધું ઉત્પાદન લે છે તો એના માટે આ ન્યૂટ્રન્સ બહુ જ જવાબદાર છે પાયાની અંદર પણ જે આ ટ્રેકસુ જે ખાતર છે એ પાયાની અંદર વાવવાથી અને આના છંટકાવ કરવાથી હંડ્રેડ પર્સન્ટ જેને ગેરંટી કહેવાય ગેરંટીનો ઉપયોગ ન કરીએ પણ ગેરંટી સાથે અમે કહી શકીએ કે ચાલીસ વાર મગફળી કરી હોય તો સાહેબ આવા જે ઇન્ડિયા ફટ્ટી જે આ જે કેમિકલ લાવી છે આજે આ ન્યૂટ્રન્સ લાવી છે આ જે માઇક્રો ન્યૂટ્રન્સનું જે કામ છે આનો ઉપયોગ કરવાથી ખેડૂત સો ટકા એના આજુબાજુના ખેડૂત કરતાં સો